हजरत अली फरमाते हैं, परेशानियां हालात से नहीं बल्कि ख्यालात से पैदा होती हैं। जिंदगी में आगे बढ़ना है तो बहरे हो जाओ, क्योंकि बाज लोगों की बातें मायूसी में इजाफा कर देती हैं। अगर रिश्ता ज़रूरी है तो बात को भूल जाओ, और अगर बात ज़रूरी है तो रिश्ता भूल जाओ।